हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल खाना मनपसंद। मैं कामना चोपड़ा खाना मनपसंद में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके साथ एक बहुत ही खुशी की बात शेयर करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ क्योंकि आप सबके प्यार और सपोर्ट के बिना ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं था। आज खाना मनपसंद को मिला है गोल्ड प्ले बटन 1M सब्सक्राइबर्स पूरी होने की खुशी में। तो ये YouTube की तरफ से मिला है और मैं आपके साथ गोल्ड प्ले बटन शेयर करना चाहती हूँ क्योंकि आप सभी के प्यार और सपोर्ट के बिना ये गोल्ड प्ले बटन खाना मनपसंद को नहीं मिल सकता था। और मेरे बहुत से व्यूअर्स ने मुझे कहा था कि आप कैमरा के सामने आए और कम्युनिकेट करें हम सबके साथ। तो मैंने आज का दिन चुना है इसके लिए क्योंकि ये बहुत ही अच्छा मौका है। तो सबसे पहले मैं आपके साथ गोल्ड प्ले बटन शेयर करना चाहती हूँ, तो जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग कर लेंगे। तो ये है हमारा गोल्ड प्ले बटन जो कि YouTube की तरफ से 1M सब्सक्राइबर्स पूरा होने की खुशी में आता है। तो ये रहा वो गोल्ड प्ले बटन। टाड़ा। तो ये देखिए कुछ इस तरह का है। खाना मनपसंद की टीम का बहुत बहुत शुक्रिया जिनकी हेल्प से खाना मनपसंद यहाँ तक पहुँचा। तो यहाँ पर है एक लेटर YouTube की CEO सुजैन की तरफ से भेजा जाता है और ये सबको सेम लेटर मिलता है एनकरेजमेंट के लिए। तो और ये रहा खाना मनपसंद का गोल्ड प्ले बटन। एक्चुअली ये गोल्ड प्ले बटन आप सभी व्यूअर्स का है, तो मैं ये आप सभी को डेडिकेट करना चाहूंगी। तो ये है हमारा गोल्ड प्ले बटन जिस पर लिखा है प्रेजेंटेड टू खाना मनपसंद फॉर पासिंग 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स यूट्यूब। आई होप आप सभी इसी तरह आगे भी सपोर्ट करते रहेंगे। तो ये गोल्ड प्ले बटन है आप सभी व्यूअर्स का, आप सभी के प्यार और सपोर्ट के कारण हमें ये मिला है। तो मैं ये आप सभी व्यूअर्स को डेडिकेट करना चाहती हूँ। सबसे पहला धन्यवाद मैं ईश्वर को करना चाहती हूँ जिसके कारण खाना मनपसंद एग्जिस्ट करता है और हम सभी यहाँ हैं। और दूसरा थैंक्स मेरे व्यूअर्स को जिन्होंने खाना मनपसंद को इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट किया। आपका बहुत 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 सारा शुक्रिया। और मेरी फैमिली, मेरे फ्रेंड्स जिन्होंने भी मुझे सपोर्ट किया उन सभी का शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया। तो आशा करती हूँ आप सभी इसी तरह खाना मनपसंद को देखते रहेंगे, पसंद करेंगे, खाना मनपसंद की रेसिपीज को लाइक करेंगे। और मैं भी कोशिश करूंगी कि आपके साथ नई नई रेसिपीज शेयर कर सकूं। और मुझे विश्वास है कि आप सभी इसी तरह निरंतर प्यार और सपोर्ट देते रहेंगे। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग, एंजॉय द रेसिपीज विद खाना मनपसंद। बाय बाय, टेक केयर, स्टे ट्यून्ड, स्टे हेल्दी, बाय।